देख भाई चिंटू, तू कुछ भी कर ले पर आज किसी बिहार में मछलियों के लिए स्विमिंग पूल बनाकर तैयार कर, नहीं तो पापा तुझे घर से ही भगा देंगे। भाई तू चिंता मत करिए, तो बन के तैयार हो गया। अरे यार लेकिन यहाँ तो सारा पानी बह गया, पापा तो बिना कुछ कहे भगा देंगे। चलो कोई बात नहीं, मेरे पास ये फेविकोल है, इसे ही आखिरी बार लगा कर देख लेता हूँ। काम करेगा तो अच्छी बात है, नहीं तो पापा ऑफिस से घर पहुँच जाए उससे पहले मैं खुद चला जाऊंगा। अब जल्दी जल्दी से तैयार कर देता हूँ। भाई थोड़ा जल्दी कर ले, तुम्हारे पापा 10 मिनट के अंदर पहुँच जाएंगे। मुझे तो लगता है मछलियों का स्विमिंग पूल बन के तैयार हो गया। अब जल्दी से पानी डालकर चेक कर लेता हूँ। रुक जाओ बेटा, नहीं तो तुम्हारी माँ मर जाएगी। अगर तुम अपनी माँ को बचाना चाहते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो आज तो इस फेविकोल की वजह से डांट नहीं पड़ेगा। दोस्तों इस मेहनत के लिए एक लाइक कर देना प्लीज।